मादी हैं। और ये देखिए ये एक लाख है और इसके साथ 2 मादी हैं। तो ये काफ़ी देर से ना मैं इसको देख रहा हूँ। तो ये क्रॉसिंग। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर ऑफिस से होंगे। हस्बे मामूल मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें ताकि इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक पहुँची दे। तो आज की वीडियो का टॉपिक है ना, वो मैं बनाया मुर्गों के ऊपर है। हमारे काफ़ी मुर्गे हैं, वो ना ठंडे हो गए हैं, तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये माशाल्लाह 2 हैं मिक्स का, एक ही जावा किस्म के। और ये देखें एक लाखा है और साथ ही 2 मादी हैं। और ये देखें ये एक लाखा है और इसके साथ 2 मादी हैं। तो ये काफ़ी देर से ना मैं इसको देख रहा हूँ। तो ये क्रॉसिंग वगैरह नहीं करवा रहे ना एक दूसरे से, ठीक है। ये भी फिलहाल भाग रहे हैं, इनको छोड़ देते हैं। ये देखें ये क्रॉसिंग वगैरह नहीं से करवा रहे, तो मैंने अब इसका हल निकाला है। अभी हम इन्हें देंगे मेडिसिन वगैरह ताकि क्रॉसिंग वगैरह करें, और साथ जो है इनके ना हम इनसे ब्रीड ले सकें, ठीक है। तो अभी मैं मेडिसिन दिखाता हूँ। आपने भी इसी तरह मेडिसिन लेनी है तो इंशाल्लाह इनको फ़ायदा होगा, ठीक है। वो देखें मुर्गे ऊपर से आ रहे हैं, ये देखें, ठीक है। ये है एवियन का कैप्सूल 2 mg का, ये हम देंगे एक मुर्गे को। वैसे तो इसकी मिकदार जो सी है ना, वो है 400 mg से लेके 600 mg तक किलो के हिसाब से। लेकिन अभी हम इन्हें देंगे ये 2 कैप्सूल, ठीक है। एक मुर्गे को दे देंगे ताकि ये जो सी है ब्रीडिंग वगैरह स्टार्ट करें, तो इनसे हम एग वगैरह लें, ठीक है। तो अभी आप देखें माशाल्लाह किस तरह बेहतरीन है। ये सारे फ़िलहाल अभी भाग रहे हैं। चलो कुछ परिंदे अभी ऊपर हैं, वो देखें ज़रा, ये देखें, ये हमारी मादी वगैरह भी आ गई, ठीक है। तो अभी मैं इनको ये कैप्सूल खिलाता हूँ और दिखाता हूँ ये कैप्सूल इनको खिलाना कैसे है, ठीक है। अभी दिखाता हूँ। ये देखें माशाल्लाह परिंदे आपके सामने एक्टिव है फुल, ठीक है। वो देखें वो 2 परिंदे ऊपर हैं और बाकी कुछ हो रहा है, वो ना भाग गए साथ वालों के घर। ये मादी अकेली जाएगी, इसी पे हम छोड़ देते हैं। चलो जाओ ये घूम फिर ले जाके ना। वो देखें बस एक जोड़ा रह गया, इनसे हम ब्रीड लेंगे तो अब हम आपको दिखाएंगे इनकी ब्रीड कैसी निकलती है, ठीक है। मुझे तो उम्मीद है इनमें से कोई ना कोई जावा निकल आए, वो निकल आएगा, हीरा निकल आएगा, क्योंकि दोनों देखें चीने हैं। तो अभी मैं इसी तरह कैप्सूल खिला के दिखाता हूँ, देखता हूँ अगर ये खा लेंगे तो ठीक है, नहीं तो फिर हम इसे पकड़ के खिलाएंगे चूंज खोल कर। ये देखिए ये देखिए माशाल्लाह खुद ही खा गया, ठीक है। तो अब ये हीटअप हो जाएगा खुद ही कल तक, तो क्रॉसिंग वगैरह भी स्टार्ट कर देगा। और एक और मुर्गा ये देखें, इसे हम खिलाने की कोशिश करते हैं। ये यहाँ पे रख के चले जाते हैं, देखते खाता है कि नहीं है। मैं ये भी फिलहाल तो नहीं, इसमें मुझे लगता है मैनुअली खिलाना पड़ेगा हाथ से ही ना। वो देखिए ये तो मादी खा गई है मेरे ख्याल से। वो देखो वो लेके जा रही है, बाकी पीछे भाग रहे हैं। ये देखें, और ये देखें ये कुछ ऊपर घूम रहे हैं। लो जी, अभी फ़िलहाल मैंने इनको या कैप्सूल वगैरह खिला दिया, ठीक है। तो जब ये इसका असर वगैरह होगा ना, तो मैं आपको दिखा दूंगा ये क्रॉसिंग कैसे करते हैं और कब की है इन्होंने ना कैप्सूल खाने के बाद, ठीक है। तो वैसे जो चीज़ की मिकदार है ना सही असल खुराक की,
वो है कैप्सूल लेके एक 400 mg का, उसे मिक्स करना है आपने तकरीबन 1 किलो बाजरे में, गर्म करके बाजरा किलो में मिक्स करके वो इन्हें खिलाएं, वो इनके लिए बेहतरीन है। ठीक है, बाकी आपके सामने परिंदे फुल एक्टिव है माशाल्लाह। ठीक है, बाकी तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। उम्मीद करता हूँ आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा, तो मज़ीद इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।